दिल्ली कड़ाके की सर्दी की गिरफ्त में है, लेकिन राजधानी का सियासी पारा चढ़ गया है। राजधानी में सियासी हंगामा रेलवे की अतिक्रमण हटाओ अभियान की वजह से बरपा है। शकूर बस्ती इलाके में रेलवे ने शनिवार को अपनी जमीन से करीब 500 अवैध झुग्गियां हटाई थी। आरोप है कि इसी अभियान की वजह से 6 महीने की बच्ची रुकैया खातून की मौत हो गई। मामले की खबर लगते ही सीएम अरविंद केजरीवाल अपने स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन को लेकर आधी रात शकूर बस्ती पहुंच गए और रेलवे को जमकर खरी खोटी सुनाई। जिन भी ऑफिसर्स ने ये किया है, मुझे नहीं लगता वो इंसान है, वो वहशी हैं, वो जानवर हैं। लेकिन 6 महीने की मासूम रुकैया की मौत कब और कैसे हुई, इसे लेकर एक साथ कई थ्योरी सामने आ रही है। इस मामले में रेलवे और दिल्ली पुलिस एक तरफ है, जबकि दिल्ली सरकार और दिल्ली अर्बन शेल्टर इंप्रूवमेंट बोर्ड यानी डोसिब एक तरफ। रेलवे का कहना है कि रेलवे ने 12 बजे से शाम 6 बजे तक अतिक्रमण हटाने का अभियान चलाया था, जबकि बच्ची की मौत सुबह 10 बजे से पहले हो चुकी थी। उधर पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक बच्ची की मौत शनिवार सुबह 7:15 से 7:30 बजे के आसपास हुई होगी। रिपोर्ट के मुताबिक बच्ची की पसली टूटी हुई थी और वो बुरी तरह जख्मी थी। अरविंद केजरीवाल पर भी उठ रहे हैं। रेलवे ने 12 बजे से शाम 6 बजे तक अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया था। ऐसे में अरविंद केजरीवाल को आधी रात को झुग्गी वालों की याद क्यों आई? अब आज तक नहीं हुआ था, 30 साल से रह रहे हम झुग्गी पे, और आज तक ये आम आदमी के राज में ये हुआ है। और हम लोग का क्या मदद किया? रात को 2 बजे आए, किससे मिला वो और चला गया चुपचाप। क्या करने आया था वो 2 बजे रात को? आए थे क्या करने के लिए? हम लोग को तो वो भी नहीं है, पता भी नहीं है कि क्या लेकर आया क्या नहीं। डिमोलिशन ड्राइव से पहले यहाँ कुछ गरीबों का बसेरा हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ सिर्फ मलबा नजर आ रहा है। और ये सब है इन मलबों के मालिक अपनी किस्मत और सरकार को कोसते हुए। सरकार तो अपना वोट लिए और चल दिए। उनको तो विधायक का वेतन होना चाहिए 2,35,000। हम लोग वोट दिए तो हम लोगों को घर से बेघर कर दिए हैं।